हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, बरसात शुरू हो गई है और ऐसी बरसात में मेरा आज चाय पीने का मन था। वैसे मैं चाय पीती नहीं हूँ, लेकिन आज मुझे पीना था तो। और इसके साथ मैं मेरे फेवरेट बिस्किट मैरीगोल्ड बिस्किट खाऊंगी, जो कि मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। और बरसात में चाय तो अच्छी लगती है, तो आज मैं चाय और बिस्किट खाने वाली हूँ अभी। वैसे मेरे फेवरेट बिस्किट तो बर्बन है, लेकिन वो क्रीम वाले होते हैं, इसलिए मैं उन्हें चाय के साथ नहीं खा सकती हूँ। तो अभी मैं मैरीगोल्ड बिस्किट ही खाऊंगी चाय के साथ। सो गाइस, बारिश के बाद चीकू बहुत सैड सैड लग रहा है। मैंने सुना है कि इसे ठंडी बहुत लगती है। देखो, ककड़ी भी नहीं खा रहा है, कुछ भी नहीं खा रहा है। ये लो चीकू। चीकू, क्या हो गया तुम्हें? क्या बारिश नहीं होनी चाहिए? चीकू सैड हो गया यार। चीकू ऐसी आवाज़ निकाल रहा है जैसे वो काँप रहा है। चीकू, आप कितनी ठंडी लग रही है? क्या हो गया? शायद वो निधि को यहाँ से भगाना चाहता है। ऐसा कुछ भी नहीं है। वो चाहता है कि निधि यहाँ पे ना बैठी रहे। निधि, कैन यू गो? नो। गाइस, अब चीकू के साथ क्या किया जाए? चीकू बिल्कुल भी खुश नहीं हो रहा है। मैंने ककड़ी भी खिला दी, घास खिलाने की भी कोशिश कर रही। लो, इग्नोर कर रहा है वो तुझे। तो क्या हो गया? चीकू, ऐसे ठीक नहीं होगा वो। तो कैसे होगा भाई? ये कुकू भी कर रहा देखो, है। मैं खिला के देखती हूँ घास, वो खाता है कि नहीं। ये खाओ चीकू। उसको गाजर खिलाएं क्या? गाजर खा ले। इसका मुंह कहाँ है? क्यों? ये तो नाक है। नीचे उसको छोटू सा ये चीकू, आपको मुंह दिखाना। नहीं, वो नहीं दिखा था। वो फोन की आवाज आ रही तो और डरेगा वो। चीकू, ये घास खाओ। नहीं खा। कहाँ है इसका मुंह? बताओ बेबी। हाँ, ये है। देखो कैसे कर रहा है ये। कितना रूड रूड सा हो रहा है यार। क्या हो गया चीकू? तो ये हैंकी भी तो गीली सी है यार, इसकी भीग गई है शायद। भींग कैसे गई? भींग कैसे गई निधि? शायद इसने टॉयलेट कर दी होगी। ओ, तो उसको ठंडी तो नहीं लग रही है? भीगी भीगी है तो। नहीं, उसको ठंडी नहीं लग रही। क्या हो गया चीकू? ये उसका मुंह नहीं दिख रहा फोन में। शायद चीकू कैरेट खाना चाहता है। हाँ, उसके लिए ला के देना। फोन गिर गया। उसके लिए कैरेट ला के देना। कैरेट लेके मैं आऊँ? ओ, चलो, कैरेट का नाम सुन के ककड़ी खाने लगा। ये बीज थोड़ी ना खाता होगा, खा लेता है। बीजी तो खाता है सबसे ज्यादा। हैं? सबसे ज्यादा वही पसंद है उसको। अच्छा, बारिश पानी के भी नहीं। कारण चीकू परेशान हो गया। अरे भाई, ये हमारा हाथ है। ये है आपकी ककड़ी। चीकू, निधि का हाथ खा जाओ। फिर से खिलाना। अब भी खा लिया उसने वो। लो लो चीकू, अभी उसके मुंह में। तो गाइस, अब मैं अपने ब्लॉग को यहीं ख़त्म करती हूँ। बाय।